बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, ज़ारा वाइस में खुश आमदीद। जमाई के वक्त पढ़ें जमाई की दुआ और आदाब। जमाई शैतान की तरफ से है। जमाई लेते वक्त मुँह पर हाथ या रुमाल रखना चाहिए, वरना इसमें शैतान दाखिल हो जाता है। जमाई रोकने की कोशिश करनी चाहिए। जमाई के वक्त मुँह से आवाज़ मत निकालें। अगर जमाई नींद की वजह से आ रही हो तो सो जाएं। जमाई सुस्ती की अलामत है। ये दुआ पढ़ने से शैतान भाग जाता है और सुस्ती भी जाती रहती है। जमाई के वक्त पढ़ें ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह के फजल के बगैर मुझ में नेकी करने की कोई कुव्वत और हिम्मत नहीं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।